तो हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आज मेरे यूट्यूब चैनल मोहित सिक्कर पर। दोस्तों आज मैं आपको सुनाऊंगा Hyundai i20 का स्टॉक स्टीरियो का साउंड। ये कैसा कंपनी हमें उस टाइम स्टीरियो और स्पीकर्स प्रोवाइड करती थी। आप देख सकते हैं इसके अंदर हमें 4 तो स्पीकर्स और 2 ट्विटर्स मिलते हैं। इसका एक स्पीकर ये रहा और इसके अंदर हमें आगे की तरफ ही 2 ट्विटर्स प्रोवाइड होते हैं, पीछे की तरफ हमें कोई ट्विटर्स प्रोवाइड नहीं होते। आप देख सकते हैं मेरा इसका पीछे का स्पीकर्स। फ्रेंड्स मैं आपको इसको स्टीरियो का साउंड सुनाता हूँ। फ्रेंड्स पहले हमें गाड़ी को इसके लिए स्टार्ट करना पड़ेगा। पहले हम इसके अंदर ये ब्लूटूथ कनेक्ट करना पड़ेगा। इसके लिए हमें सेटिंग के अंदर जाना पड़ेगा और उस ब्लूटूथ पे क्लिक करना पड़ेगा, फिर कनेक्शंस पे, फिर हमें ये ऐड न्यू पर करना पड़ेगा क्योंकि मैं दूसरा ब्लूटूथ कनेक्ट करूँगा इसके अंदर। दोस्तों आप सुन सकते हैं इसके स्पीकर्स की साउंड। मैं आपको सुनाता हूँ इसके स्पीकर्स की साउंड। ये मैंने वॉल्यूम 40 पे कर रखी है, 40 पर। आप इसका साउंड सुन सकते हैं कैसा आ रहा है। मैं आपको इसका साउंड पीछे से भी सुना देता हूँ। आपको इसका स्टीरियो का दिखा देता हूँ पीछे से। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कैसा मैं साउंड सिस्टम प्रोवाइड हुआ करता था। फ्रेंड्स ये जो साउंड आ रही है अलग से बेस की, इसका इतना अच्छा खासा साउंड नहीं है। इसके लिए मैंने पीछे एक तो इसके अंदर बेस ट्यूब और ये 2 अलग से सोनी के स्पीकर्स डलाए इंस्टॉल करा रखे हैं, जिससे इसकी साउंड अच्छी आ सके। क्योंकि पीछे के स्पीकर्स की साउंड बिल्कुल भी अच्छी नहीं आती है, पता भी नहीं चलता पीछे के स्पीकर चल रहे हैं या नहीं चल रहे। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कैसे हमारे 2 सोनी के स्पीकर्स, 4 इसके स्टॉक स्पीकर्स और 2 ट्विटर, एक बेस ट्यूब इसके अंदर इंस्टॉल कराई हुई है मेरी। मैं आपको इसको अंदर से बंद करके साउंड सुनाता हूँ पूरी का, क्या साउंड आता है। मैं आपको फुल आवाज करके सुनाता हूँ। तो दोस्तों अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरी इस वीडियो पे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कर देना और मेरे चैनल को मोहित सिक्कर चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना।